اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بالقرآن الكريم وبولاية أمير المؤمنين وأئمة المعصومين عليهم السلام أما بعد تمام تعریف خدا وحده لا شریک کے لیے درود اور سلام محمد اور اہل بیت محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی ذوات مقدسہ پر حمد ہے اس خدا کی کہ جس نے ہمیں اور آپ کو قرآن کریم ولایت امیر المومنین اور دیگر ائمہ علیہم السلام کی ولایت سے متمسک کیا۔ عقائد امامیہ میں کی جانے والی گفتگو کا چوتھا دور اور یہ اس کا تیسرا حصہ۔ گزشتہ حصوں میں ہم تصور مہدویت اور علامات ظہور کے اوپر بات کر رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ ہم مزید کچھ گفتگو کریں، اس طرف توجہ دلانا چاہوں گا کہ علامات ظہور میں جو علائم بیان کیے جاتے ہیں اس میں کچھ ظہور کی علامتیں ہیں، علامتوں ہی کی جمع، یعنی کہ کچھ تو ظہور کی علامتیں ہیں اور کچھ جو ہیں وہ ظہور کی علت ہے۔ بہت توجہ، علامت اور علت۔ ظہور جو حتمی ہوگا وہ جب اس کی علت موجود ہوگی تو پھر وہ ظہور ہوگا۔ علائم، علامت میں ضروری نہیں ہے کہ وہ علامت ظاہر ہو جائے تو اسی وقت فوراً ظہور بھی ہو جائے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ وہ علامت جو بیان کی گئی ہے وہ علامتی ہیں، یعنی کہ ظہور کے ایام کے بہت ساری علامتیں اس انداز سے بیان کی گئی ہیں کہ دیکھو جب یہ ہو رہا ہو تو یہ ہو جائے گا، جب تم یہ توجہ دیکھو، جب تم یہ نشانی دیکھو تو پھر تم سمجھ جانا کہ وہ وقت جو ہے وہ قریب ہے۔ مثلا بسا اوقات میں آپ کو ایک بہت ہی آسان اور سادہ اگزامپل دے کر بھی سمجھاؤں، کیونکہ میرے مخاطب جو ہیں وہ جوان ہیں اور وہ ابھی ان کا اسکول اور کالجز سے تعلق ابھی تازہ تازہ ختم ہوا ہے، وہ اس علامت کو، اس کی بحث کو سن کر سمجھ جائیں گے اس اگزامپل ہی کو، اگرچہ تھوڑی سی بھونڈی اگزامپل ہی صحیح لیکن اس اگزامپل سے سمجھا جا سکتا ہے۔ مثلا اگر میں آپ سے کہوں کہ یہ جو اسکول ہے اس کی جو چھٹی ہے وہ کب ہوا کرتی ہے، تو آپ کے پاس دو آپشن ہیں مطلب بتانے کے، یا تو آپ بالکل وقت بتائیں، یا آپ یہ کہیں کہ دیکھو جب یہ وینس آ کر یہاں کھڑی ہو جائے اور جب یہ جناب وہ چیزوں بیچنے والے جو ہوتے ہیں یہ بھی یہاں پر آگے کھڑے ہو جائیں تو بس سمجھ جانا کہ چھٹی ہونے والی ہے۔ یا آپ نے کچھ علامتیں بتائی ہیں کہ جب یہ علامت ظاہر ہو جائے، جب وہ علامت ظاہر ہو جائے تو بس سمجھ جانا کہ چھٹی کا وقت جو ہے وہ قریب ہے، جبکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ ان کا اس وہاں کھڑے ہونے سے چھٹی کے ہونے کا کوئی تعلق نہیں ہے، ڈائریکٹلی کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ایک علامت ہے پہچان کے لیے کہ اگر میں مستقبل میں ہونے والے کسی واقعے کی طرف اشارہ کروں گا تو مجھے کیسے پتا چلے کہ یہ وہی وقت ہے کہ اب قریب ہے جو ہونے جا رہا ہے، تو اس صورت میں کچھ علامتیں بتائی جاتی ہیں۔ لیکن ایک ظہور کی علت ہے، یعنی کہ جب وہ ہو جائے گا تو ظہور لازم ہو جائے گا، پھر اگلے ہی لمحے ظہور ہوگا، اور وہ کیا ہے؟ وہ یقیناً ناصر، ناصرین کا جمع ہو جانا ہے، یعنی کہ جب نصرت کرنے والے جمع ہو جائیں، جب نصرت کرنے والے ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں، تو یہ ظہور کی بہت بڑی نہ صرف یہ کہ نشانی بلکہ علت ہوگی کہ جب نفس انسانی آمادہ ہو جائے، کہ جب انسان آمادہ ہو جائے کہ وہ اس منجی بشر، اس ہستی کے استقبال کے لیے ایسے آمادہ ہو جائے کہ جسے وہ کہتے ہیں کہ اپنی ذمہ داریوں پر احساس کرتے ہوئے اور معرفت کے ساتھ ان کی طرف دیکھنا شروع کر دے، تو پھر اگلے ہی لمحے ظہور ہو جائے گا۔ یہ وہ علامت۔ تو بہرحال ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ تمام علامتیں، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہم ٹی وی ریموٹ کنٹرول ہمارے ہاتھ میں ہے اور چینل بدل بدل کے ہم یہ علامتیں دیکھ رہے ہیں کہ وہاں ایسا ہو گیا، وہاں ویسا ہو گیا، اور اب تو یہ بھی ہو گیا اور وہ بھی ہو گیا، لیکن یہ جو اشارہ ہم وہاں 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 کر رہے ہوتے ہیں، یہ تین انگلیوں کا اشارہ جو اس طرف ہو رہا ہے، وہاں کچھ نہ ہوا تو بس جب تک یہاں کچھ نہ ہوا ظہور بھی نہیں ہوگا۔
ज़हूर के लिए सबसे पहले अपने नफ्स पर महदवियत का ज़हूर होना है। तो वहीं से बात को जहां से सिलसिला रुका था आगे बढ़ाते हैं। आपके सामने कुछ अलाइम का तस्किरा कर रहे थे। जिस तरह से बहुत सारी अलामतें बयान की गई हैं उसी तरीके से यहाँ पर हमने अब्दुल्ला बिन अबी मंसूर अल बजली ने इमाम सादिक से रवायत की है कि सुफियानी का खुरूज जो है वो जब हो तो समझ जाना कि इमाम के जहूर का वक्त जो है वो करीब है। ये सुफियानी जो है वो दमिश्क, हुमस, फलस्तीन, उर्दुन और कंसरीन फतह करेगा और 8 माह हुकूमत करेगा। ये रिवायत भी कमाल दीन व तमामुन नेमा के अंदर मौजूद है। अब ये छठे इमाम के दौर के अंदर इन इलाकों का नाम इस तरह से लिया गया जिस ट्रैक को इस रिवायत में बयान किया गया है कि दमिश्क, हुमस, फलस्तीन, उर्दुन और कंसरीन, और इस बेल्ट को ये फतह करते हुए आगे जाएगा। अब जरा देखें एक नजर, अगर नक्शे पे नजर डालें कि ये कौन कौन से इलाके थे, तो इसके अंदर आपको नजर आएगा उर्दुन, जॉर्डन, यहाँ कोने पे आपको इसराइल नजर आ रहा है। अब मैं जिन इलाकों के नाम रिवायत में मौजूद हैं उनको भी देखिए कि ये रहा आपका जॉर्डन और ये रहा आपका हम्स, जिसको हम्स कहा, ये जॉर्डन और उसके दरमियान में आया दमिश्क, ये है डमास्कस। तो बिल्कुल इसी से मिले हुए ये सारे रास्ते जॉर्डन, डमास्कस, हम्स, और ये जो मेडिटेरियन सी का इलाका है ये कंसरीन कहलाता है यकीनन, यानी कि शाम का सरहदों पर मौजूद, यानी कि शाम की जो वेस्ट पर जो सरहद मौजूद है, ये सारे वो इलाके हैं कि जो कि इस वक्त भी आप देख रहे हैं कि फलस्तीन और ये सब इसी जगह यही पट्टी है। तो अंदाजा तो हो रहा है कि वो कौन होगा जो कि इस तरह से फैलना शुरू करेगा। और फिर आजकल दाश के जो मामलात हैं उनको भी नजर में रखिए तो वो आपके सामने बयान होकर आ जाएगा कि किसकी तरफ इशारा है कि जो कि जमाने का दज्जाल है। एक तवील रिवायत के अंदर जमाने आखिर की कुछ निशानियों को बयान किया गया है, मैं मुख्तसरन आपके सामने उनका बयान करना चाहूँगा। मेरे सामने जो किताब का सफ़ा खुला हुआ है वो कमाल दीन व तमामुन नेमा का सफ़ा है। यहाँ पर हमें नज़र आता है कि मौला मुत्तकियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक खुतबा इरशाद फरमा रहे थे और अल्लाह की हम्दो सना आपने फरमाई और उसके बाद मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद भेजा और फिर फरमाया, ए लोगों, मुझसे जो चाहो पूछ लो कबल इसके कि मैं तुम्हारे दरमियान न रहूं। ये जुमला आपने सलासा मरात 3 मरतबा दोहराया है। सासा बिन सुहान खड़े हुए और बोले, आए अमीरुल मोमिनीन, दज्जाल कब खुरूज करेगा? आपने उनसे कहा, बैठ जाओ, अल्लाह ने तेरा कलाम सुना और तेरा इरादा जाना, खुदा की कसम इसका इल्म किसी को नहीं, लेकिन इसकी अलामात और कुछ सूरतें हैं जो एक के बाद एक आनी हैं, जैसे एक कदम दूसरे के बाद पड़ता है। कहो तो मैं बयान करूं? उसने कहा, जी अमीरुल मोमिनीन, बयान फरमाइए। आपने फरमाया, पस याद रखो वो अलामात ये हैं, जब लोग नमाज को फरामोश कर देंगे, अमानतें जाया होंगी, झूठ बोलना जायज समझा जाएगा, सूद खाया जाएगा, रिश्वत आम ली जाएगी, बुलंद इमारतें तामीर की जाएंगी, दीन के एवज दुनिया खरीदी जाएगी, बेवकूफी की हुक्मरानी होगी, औरतों से मशवरा लिया जाएगा, कताए रहम होगा, हवस परस्ती आम होगी, खून रेजी को मामूली फेल समझा जाएगा, बुर्दबारी को कमजोरी
और जुल्म को काबिले फख्र समझा जाएगा। बादशाह उमरा फासिक और फाजिर होंगे, वो जरा झूठे होंगे, उरफा खाइन होंगे, कुरान के कारी फासिक होंगे, झूठी गवाही काबिले कबूल होगी, गुनाह का ऐलानिया इर्तिकाब होगा, बोहतान लगाना आम होगा, गुनाह और सरकशी आम होगी, कुरान को हकीर समझा जाएगा, मसाजिद को आरास्ता किया जाएगा, मीनार बुलंद होंगे, शरीर लोगों की तकरीम की जाएगी, सफें इस्तेहकाम के बजाय धक्कम पेल का नजारा पेश करें, दिल एक दूसरे से दूर हों, अहद शिकनी की जाएगी, जिसका वादा किया गया है वो करीब हो जाएगा, औरतों को हिर से दुनिया के गर्ज से तिजारत में शरीक किया जाएगा, गाने वालों की आवाजें बुलंद होंगी और उन्हें सुना जाया करेगा, रजील लोग कौम के सरदार होंगे, गाने वाले और गाने वालियों को उजरत पर हासिल किया जाएगा, उस जमाने के लोग अगले जमाने वालों पर लानत करेंगे, औरतें घोड़ों की सवारी करेंगी, औरतें मर्दों की और मर्द औरतों की शबाहत अख्तियार करेंगे, गवाह बगैर इसके कि उनसे गवाही तलब की जाए गवाही देंगे, और दूसरे लोग बगैर हक को पहचाने और दीन के अलावा दूसरे उमूर में सोच विचार करने में गवाही देंगे, दुनिया को आखिरत पर फजीलत देंगे, बजाहिर भेड़ों की तरह होंगे लेकिन अंदर से भेड़ियों की तरह होंगे, और उनके दिल मुर्दार से ज्यादा सड़े हुए बब्बूदार और रेलवे से ज्यादा कड़वे हों, उस वक्त बेताबी के साथ अल अजल अल अजल कहा जाएगा, उस वक्त बैतुल मक़दस बेहतरीन रहने की जगह में से होगा, और लोगों पर एक वक्त ऐसा आएगा कि हर एक तमन्ना करेगा कि वो बैतुल मक़दस में सकूनत अख्तियार करे। असबख बिन नबाता खड़े हुए और अर्ज किया, मौला दज्जाल कौन होगा? आपने फरमाया दज्जाल का नाम सायद बिन सायद है, पस वो शख्स शकी है जो उसकी तस्दीक करेगा, और वो शख्स खुशबख्त है जो उसकी तकजीब करेगा, वो इस्फहान के करियाए यहूदिया से खुरूज करेगा, उसकी दाहिनी आंख नहीं होगी, बाईं आंख खूनी पारचे की तरह पेशानी पर होगी, जो सुबह के सितारे की तरह चमक रही होगी, उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिखा होगा काफिर, जिसको हर आलिम और जाहिल शख्स पढ़ लेगा, सबसे महंगा जानवर है, समंदरों में घुस जाएगा, उसके साथ साथ सूरज चलेगा, उसके आगे धुएं का पहाड़ और पीछे कोहे सफेद होगा, जिसको कहत के जमाने में लोग खाने का पहाड़ समझेंगे, जब खुरूज करेगा कहत शदीद होगा, सफेद गधे पर सवार होगा, उस गधे का एक कदम एक मील के बराबर, जिस चश्मे या कुएं पर पहुंचेगा वो कयामत तक के लिए खुश्क हो जाएगा, वो बुलंद आवाज से निदा देगा जिसको मशरिक और मगरिब के दरमियान मौजूद तमाम जिन्नो इंस और शयातीन सुनेंगे, ऐ अपने दोस्तों से कहेगा انا الذي خلق فسوى وقدر فهدى انا ربكم الاعلى, मैं वो हूं जिसने पैदा किया फिर दुरुस्त किया अंदाजा किया फिर राहबरी की, मैं तुम्हारा रब आला हूं, वो दुश्मन खुदा झूठा होगा,
वो एक आंख का एहतियाज काम रखने वाला और बाजार में चलने फिरने वाला शख्स होगा, जबकि तुम्हारा रब ना तो काना है, ना उसे एहतियाज ताम है, ना वो चलता फिरता है और ना ही उसे जवाल है, वो उन तमाम बातों से बलंद है। जानो कि उसका इत्तबा करने वालों की अक्सरियत जिना की औलाद होगी और सब टोपी पहनेगी। अल्लाह ताला उसको जुमे के रोज 3 साथ गुजरने के बाद शाम में उकबाल अफीक पर उसके हाथों कत्ल करा देगा, जिसके पीछे हजरत ईसा नमाज पढ़ेंगे। जान लो कि उसके बाद अजीम हादसा पेश आएगा। बस हमने अर्ज किया, अमीरुल मोमिनीन वो क्या होगा? आपने फरमाया, दाबदुल अर्ज कोहे सफा से खुरूज करेगा। उसके पास हजरत सुलेमान बिन दाऊद की अंगूठी और हजरत मूसा का असा होगा। वो अंगूठी जब मोमिन के चेहरे पर लगाई जाएगी तो वो मोहर लगा देगी कि ये हकीकतन मोमिन है, और जब काफिर के चेहरे पर लगाई जाएगी तो वो लिख देगी कि ये हकीकतन काफिर है। यहां तक कि मोमिन काफिर से कहेगा, जहन्नम है तेरे लिए ऐ काफिर, और काफिर मोमिन से कहेगा, तूबा है तेरे लिए ऐ मोमिन, काश आज मैं भी तेरी तरह फायज और कामरान होता। फिर दाबा अपना सर उठाएगा तो मशरिक और मगरिब के दरमियान जो होगा अल्लाह अज़्ज़ा व जल के इज़्ज़त से उसे देख लेगा, और ये उस वक्त होगा जब सूरज मगरिब से तुलू हो चुका होगा। उस वक्त तौबा की मोहलत का वक्त खत्म हो जाएगा और फिर किसी की तौबा कबूल नहीं है और ना कोई अमल ऊपर जाएगा। जैसा कि इरशाद है, ला यनफउ नफ्सन ईमानहुम तकुन आमनत मिन क़ब्ल औ कसबत फी ईमानहा ख़ैरा, सूरह अनआम आयत नंबर 159। नहीं आएगा कुछ काम किसी के उसका ईमान लाना जो कोई पहले से ईमान नहीं लाया था या हालत ईमान में कुछ नेकी न की थी। फिर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इसके बाद के हालात का मुझसे सवाल ना करो, ये एक अहद है, ये एक अहद है जो मेरे हबीब रसूलुल्लाह ने मुझसे लिया कि उसकी खबर मैं अपनी इतरत के अलावा किसी और को ना दूं। बस रवायत तवील है, इसके बाद चंद और उमूर की तरफ इशारा किया गया, लेकिन इतनी तवील रिवायत के जो कि जमाने आखिर में और हजरत हुज्जत के जहूर के बारे में आई है, यकीनन इससे तफसीली खुतबा जो है वो इस अंदाज से हमें इन अलामात के अंदर शायद ही इस वक्त कोई अलामत ऐसी हो कि जो कि इस दौर के अंदर मौजूद न हो। बिल्कुल मेरे मौला ने सच फरमाया, मेरे मौला ने ऐसा फरमाया कि जैसा कि वो इस जमाने को देख रहे हैं, इसमें से कितनी निशानियां ऐसी हैं जो आप और मैं गवाही देंगे कि जी हाँ अभी ये मौजूद हैं। यकीनन यहाँ पर बहुत सारे बातें इशारतन की गई हैं, किनायतन की गई हैं, और यूँ समझ लीजिए कि बहुत सारे वाकयात की तरफ इशारा किया गया है आखिर जमाने के एतबार से। यकीनन हम ये देखते हैं कि बहुत सारी अलामतें इस उनवान से हैं, मसलन जैसे कहा मस्जिदों को सजाया जाएगा। अब मस्जिद को सजाना गुना नहीं है, लेकिन बहरहाल एक अलामत मौजूद है कि मस्जिद को उस अंदाज से सजाया जाएगा जो कि पहले नहीं सजाई जाती थी। यकीनन ये जो जिसको आप कहते हैं ट्रेंड, तो ये ट्रेंड जो है ये जमाने आखिर का ट्रेंड है। अब जैसे कहा गया कि औरतें घोड़ों की सवारी करेंगी, तो यकीनन उस जमाने में मर्द ही सवारी किया करते थे, औरों का सवारी करना बहुत मायूब समझा जाता था,
या यूं कह लीजिए कि उनको इस बात का इदराक नहीं था कि ऐसा भी कभी होगा। लेकिन हमने देखा कि आहिस्ता आहिस्ता औरतें जो हैं वो घर से बाहर भी निकली, चाहे वो सही है जायज़ है वो एक अलग मसला है, लेकिन खुद उनका सवारी करना उनके लिए, उनके जहन इसको कबूल नहीं कर रहे थे। तो आपने इस अंदाज से फरमाया कि वो इस अंदाज से घोड़ों की सवारी करेंगी, यानी उस जमाने की सवारियां घोड़े थे, आजकल की सवारियां कारें हैं। तो यकीनन आज हम देखते हैं कि किस अंदाज से जो है वो खवातीन जो है वो ड्राइव करती हैं, इस अंदाज से वो घरों से बाहर हैं और अपने उमूर अंजाम देती हैं। तो यकीनन ये भी बिल्कुल उसी जमाने की तरफ इशारा हो रहा है। इसके अलावा बहुत सी और निशानियां जो है वो बयान की गई हैं, हम इख्तसार के साथ। बिल्कुल उसी तरीके से अगर हम कुरान करीम की सूरह मुबारक सफ की आयत नंबर 9 और 8 पर तवज्जो करें कि युरीदूना लियुत्फिउ नूरल्लाहि बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलव करिहल काफिर। ये लोग फूंक मारकर अल्लाह के नूर को बुझाना चाहते हैं, जबकि अल्लाह अपने नूर को कामिल करके रहेगा चाहे काफिरों को कितना ही बुरा क्यों ना लगे। हुवल्लज़ी वो वही है अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक जिसने रसूल को हिदायत और सच्चे दीन के साथ भेजा। लियुदहिरहु अलद्दीन कुल्लिही वलव करिहल मुशरिकून ताकि उसे तमाम अदियान पर गालिब कर दे चाहे मुशरिकीन को कितना ही नागवार क्यों ना गुजरे। अजीजों जहां गलबे की बात आती है तो वहां गलबा दो अंदाज का होता है। जब कहा जाए लियुदहिरहु अलद्दीन कुल्ले तो उसका मतलब गलबा है, और गलबा दो अंदाज का होता है। एक गलबा गलबा बुरहानी हुआ करता है, दूसरा गलबा गलबा जाहिरी हुआ करता है। जिस दौर में ये आयत आई थी उस वक्त बुरहानी एतबार से कुरान और अहकाम खुदा को जिस अंदाज से बयान किए गए, दीन ने जो कवानीन बयान किए गए किए, उन कवानीन को गलबा इनायत हुआ। इस्लाम के पास हर मसले का जवाब मौजूद है, हर इस्लाम के पास कोई खुदा ना खास्ता बंद गली नहीं है। यानी ऐसा नहीं है कि खुदा ना खास्ता इस्लाम के अंदर हमें ये नजर आए कि कोई बंद गली हो और वहां जाने के बाद मसाइल जो हैं वो हमारे पास वापसी का कोई रास्ता ना हो। तो हमने ये देखा कि लियुदहिरहु अलद्दीन कुल्ले, ये जो वादा परवरदिगार है ये जाहिरी गलबे की तरफ इशारा है कि जिस तरीके से हमें जो गलबा इनायत होगा रसूल अल्लाह को, वो जाहिरी गलबा इनायत होगा और पूरे ग्लोब के ऊपर एक आलमी हुकूमत होगी जिसमें कवानीन इलाहिया नाफिजुल अमल होंगे। अब देखना यह है कि इस क़याम के लिए, इस इनकलाब के लिए, इस क़याम व इनकलाब इमाम महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम में के बाद में किस अंदाज से मुहद्दिसीन ने रिवायात को अपनी कुतुब में जगह दी है। तो मैं एक इजमाली खाका आपके सामने पेश किए देता हूँ। आपके ज़हूर के के बाद में जो बात बयान हुई है और कितनी लतीफ नुक्ता है कि किसी भी रिवायत के अंदर आखिर जमाने में आपके तबल्लुद का बयान नहीं है बल्कि ज़हूर का बयान है। यहाँ तक कि बैन रुक्न वल मुकाम आप ज़हूर फरमाएंगे। हजरत अंस बिन मालिक से भी ये रिवायत मौजूद है कि आप काबतुल्ला शरीफ की दीवार से पुश्त मुबारक मस किए हुए होंगे और निदा देंगे अनल महदी। बैनर रुकने वल मुकाम मनादी निदा देगा, दुनिया वालों के कानों में आपके जहूर की बशारत पहुंचेगी, लम्हों में लोग वलिय खुदा तक पहुंच जाएंगे, फिर दावत आम का सिलसिला शुरू होगा। इस्लाह तलब फौज तरतीब पाएगी, दुनिया की हुकूमत बासलाहियत मुसलमानों के हाथों में आ जाएगी और दीन को गलबा इनायत होगा, वादा परवरदिगार पूरा होगा। उसके बाद जब इमाम महदी अलैहिस्सलाम ज़हूर फरमाएंगे उस वक्त जमीन के गोशे गोशे से
अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह की आवाज बुलंद हो रही होगी। उसके अलावा वो दुनिया के जो मशरिक और मगरिब, यानी कि वो लोग होंगे सादिकैन अलैहिस्सलाम और इमाम के नासिरान, यानी कि सादिकैन इमाम पंजुम और इमाम शशम, दोनों नासिरान इमाम की तौसीफ इस तरह बयान करते हैं, वो दुनिया के मशरिक और मगरिब पर काबिज हो जाएंगे, हर चीज को मुसख्खर कर लेंगे, उनमें से हर एक में 40 मर्दों की कुव्वत होगी, उनके दिल फौलाद के हैं, मकसद के हुसूल के लिए अगर पहाड़ भी सामने आएगा तो वो रेजा रेजा कर देंगे। उस वक्त तक जंग से दस्तबरदार न होंगे जब तक खुदा राजी ना हो। अल्लाह अकबर। बस यहां पर चाहूंगा कि ये नासिरीन जो कि यकीनन इस वक्त भी मौजूद हैं और इंतजार कर रहे हैं, मगर इस इंतजार की कैफियत क्या है अजीज? इंतजार कुछ करने का नाम है, इंतजार कुछ ना करने का नाम नहीं है। हर वो काम जिससे हजरत के जहूर की राह हमवार होती हो उसके करने का नाम इंतजार। अब अगर कहा जाए इंतजार करो तो इसका मतलब है कि हर वो काम करो कि जिससे आपके जहूर की राह हमवार होती है। चुनाचे किरदार साजी का करना, मुआशरा साजी का करना, इमाम की मारिफत हासिल करने के लिए अमली इकदाम करना, ये इंतजार अमली है। हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की मजलूमियत और अपनी रईयत से दूर होने पर गमगीन और अफसरदे खातिर रहे, आपके जहूर और आपकी फतह का इंतजार करना, ये अफजल तरीन इबादत है। आपके मामले में तस्लीम रहना यानी जल्दी ना करना, माल के जरिए से हजरत के साथ ताल्लुक कायम करना। मसलन अगर एक एग्जांपल दूं कि जैसे इस वक्त ईद कुर्बान आ रही है और मोमिनीन अल्लाह की राह में कुर्बानी करते हैं अपनी तरफ से, अपने औलाद की तरफ से, क्या ही बात है कि एक हिस्सा इमाम की तरफ से भी ले लिया जाए या अपने हिस्से ही को इमाम के हिस्से के साथ शामिल कर लिया जाए, तो ये आपका इमाम से अमली ताल्लुक है मालिया तबास। जब फितरा निकाला जाए तो एक फितरा इमाम जमान का भी निकाला जाए, जब हज किया जाए तो क्या ही बात है कि एक हज इमाम की नियाबत में किया जाए, उम्रा अंजाम दिया जाए तो एक उम्रा और एक अमल आपको बयान कर देता है। ये वो अमाल है कि यकीनन जिसके लिए एक खास जमाना चाहिए, फुर्सत चाहिए और कुछ इस्तेताअत भी चाहिए, लेकिन बहरहाल अगर वहां तक रसाई मुमकिन नहीं है तो कम से कम अपने घर की छत पर जाकर जेरे आसमान होकर रुख को करबला की तरफ करके अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह तो कहा जा सकता है, अगर एक ज़ियारत ही इमाम की नियाबत में कर ली जाए, एक ज़ियारत इमाम की, ये सलाम इमाम की तरफ से यकीनन कबूल भी है मकबूल भी है। आपकी मारिफत के हुसूल के लिए अल्लाह से दुआ करना, मैंने अपने गुज़िश्ता हिस्से में दर्स में आपको वो दुआ बयान भी फरमाई जो कि दुआए मारिफत के उन्वान से नकल की गई। हजरत की सलामती के घर से सदका देना, आपकी सिफात को जानना, हर हालत में हजरत की नुसरत और मदद करने पर आमादा रहना हमारी जिम्मेदारियों में से अव्वलीन जिम्मेदारी। आपके फराक पर क्रिया कुना होना, मैं अक्सर कहता हूं कि देखें यकीनन अब तो जोहर का वक्त करीब है, दिन चढ़ता है, सूरज तुलू होता है, गुरूब हो जाता है, लेकिन जिसके फैज से, जिसके सबब ये सूरज निकल रहा है, वो सबब तुलू नहीं होता,
پروردگار یقیناً یہ دنیا اپنے مقام پر قائم ہے اس لیے کہ حجت زمان موجود ہے، لیکن ہماری آنکھوں میں وہ نور نہیں ہے کہ ہم ان کی زیارت کر سکیں، امام کی نیابت میں قربانی کریں، امام کی نیابت میں حج کریں، جب آپ کا لقب پکارا جائے تو احترام میں کھڑے ہو جائیں، استقبال کریں۔ یہ خاص امام کے لیے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے، ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا۔ مشکلات میں حضرت کو وسیلہ بنائیں، دین پر مستحکم رہنا اور پروپیگنڈوں میں نہ آنا، یہ تمام کے تمام ہماری وہ ذمہ داریاں ہیں کہ جس کا ادا کرنا ہم پر اور آپ پر لازم ہے۔ آپ کے فضائل اور کمالات کو بیان کرنا اور خاص کر حضرت کی زیارت کا پڑھنا، حضرت سے منسوب دعائیں بالخصوص دعائے شریف ندبہ کی تلاوت کرنا، جو کہ بالکل فجر کے جمعے کے دن جب فجر کا وقت تمام ہو رہا ہو اور طلوع آفتاب قریب ہو اور جیسے ہی پہلی کرن ظاہر ہو تو بس سمجھ جائیے کہ جمعے کا سورج تو طلوع ہو گیا، لیکن جس کے سبب یہ سورج طلوع ہوا ہے وہ سبب طلوع نہ ہوا، بس پھر اس کے فراق میں گریا کرے، عین الحسن عین الحسین عین الطالب بدم المقتول بکربلا۔ امام کے فراق میں تڑپنے والے لوگوں کے لیے ایک ایک جملہ، ایک ایک جملہ، پروردگار سے دعا ہے کہ ہمیں ان جملوں کی معرفت عنایت فرمائے، ان کی حلاوت کو محسوس کرنے کی قوت عنایت فرمائے۔ بس آخر میں ملتمس ہوں کہ مجھ سمیت تمام کے تمام مومنین کو، اپنے گزشتہ مرحومین کو اور تمام بیماروں کو اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا۔ جب ہم درس کا اختتام کریں گے تو وہ امام زمان کی سلامتی کی دعا سے کریں گے، اور درس کے بعد ہم ایک مرتبہ سورہ حم کی تلاوت کر کے تمام شہدائے ملت جعفریہ، آپ اپنے تمام کے تمام گزشتہ اموات کے لیے اور میرے بابا سید عادل نبی رضوی ابن سید حسن علی رضوی کی روح کو ہدیہ کریں گے۔ یہاں پر میں نے اپنے درس کے تیسرے حصے کا اختتام کیا۔ اگر آپ کے لیے، آپ کے ذہنوں میں کچھ سوالات ہوں تو وہ آپ مجھ سے کر سکتے ہیں۔ اگر کچھ لوگ فاسق و فاجر ہوتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں کہ انہوں نے خواب میں، یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے خواب میں امام زمان کی زیارت کی ہے، اور آپ نے فرمایا کہ اگر ہم اس قابل ہو جائیں کہ عالم اکبر میں ظہور ہو جائے تو یہ نفس اس قابل ہو جائے تو ظہور ہوگا، تو ایسا لوگوں نے کیسا پہچانا کہ وہ خواب میں امام کی، کیا ایسا دعویٰ کرنا صحیح ہے جبکہ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ ہم ان کو چلتے پھرتے دیکھتے ہیں مگر پہچانتے نہیں، تو ان لوگوں نے کیسے پہچان لیا؟ دیکھیں، بہت ساری، اس ایک سوال میں بہت سارے مطالب بیان ہوتے ہیں۔ نمبر ایک، دیکھیں روایت موجود ہے کہ جب کوئی کسی، یعنی کہ رسول اللہ سے روایت ہے نا مروی کے، جب تم مجھے دیکھو، جب تم میں سے خواب میں کوئی مجھے دیکھے تو اس نے مجھے ہی دیکھا ہے، کیونکہ شیطان میری شکل اختیار نہیں کر سکتا۔ یعنی کہ جب ہم کبھی خواب میں کسی معصوم کو دیکھتے ہیں تو معصوم کے قول کے مطابق وہ معصوم ہی ہوا کرتا ہے کوئی، کیونکہ شیطان جو ہے وہ معصوم کی شکل اختیار نہیں کر سکتا۔ یہ روایت تو اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن اپنے سیاق اور سباق کے ساتھ ٹھیک ہے۔ دیکھیے، شیطان یقیناً معصوم کی شکل اختیار نہیں کر سکتا، لیکن معصوم کو کی شکل اختیار کرنے میں دھوکہ تو دے سکتا ہے، آپ کو اور مجھے دھوکہ دے سکتا ہے، جھوٹ بول سکتا ہے۔ تو یوں ہی کوئی شکل اختیار کرے اور آپ کو کہے کہ وہ ہیں، تو آپ تو ان کو یقیناً، چونکہ ہم نے رسول اللہ کو دیکھا نہیں ہے، ہم نے ائمہ کو دیکھا نہیں ہے، تو وہ ان کی صورت اگر کوئی اور صورت اختیار کر کے آئے اور دھوکہ دے کہ میں فلاں ہوں، تو یقیناً وہ یہ کام کر سکتا ہے۔ ایک بات، یہاں تک تو ایک مسئلہ ہو گیا۔ دوسرا مسئلہ یہ ہوا کہ آپ نے کہا کہ جناب وہ بہت سے لوگ دیکھ لیتے ہیں، تو فقط یوں کہہ لیجئے کہ
इमाम को देख लेना फकत कमाल नहीं है, इमाम को मारिफत के साथ देखना कमाल है। इमाम जमान को तो शिमर ने भी देखा था, लेकिन अपने वक्त के इमाम को देखने के बाद इमाम की मारिफत ना रखता था। तो इस उन्वान से अगर देखा जाए तो हमें नजर आता है कि इमाम को देखना सिर्फ कमाल नहीं है, इमाम को मारिफत के साथ देखना जो है वो कमाल है। अच्छा, दूसरा सवाल पूछा जाता है कि औरतें घोड़ों की सवारी करेंगी। मैंने इसका जवाब दे दिया कि यकीनन आखिरी जमाने की निशानियों की बात हो रही है, तो यकीनन औरतें भी जो है उस अंदाज से सवारी किया। और आपने देखा होगा बहुत सी निशानियां ऐसी थी कि उनको नफे के लिए, तिजारत के लिए इनको इस्तेमाल किया जाएगा। आज टेलीविजन पर देख लीजिए, तमाम प्रोडक्ट्स, कोई शायद ही कोई प्रोडक्ट हो जिसके अंदर खातून ना हो। यहाँ तक कि अगर किसी भी चीज का ऐड है जिससे खातून का कोई ताल्लुक नहीं है, उसमें भी खातून जो है वो दरमियान में आएंगी कि उनको इस्तेमाल किया जा रहा है अशिया को बेचने के लिए। गाने वाले और गाने वालियों को उजरत पर हासिल किया जाएगा। ये जो कंसर्ट होते हैं मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, और अब तो हालत ये है कि अभी ईद कुर्बा आ रही है, ईद कुर्बा को रोज रात को जो है वो जागकर लोग अपने जानवरों की हिफाजत कर रहे होते हैं। तो बाज इलाकों में हमें ये इत्तलात आई हैं कि बाकायदा जश्न का सा समा हुआ है और वहां पर नाचने वालियों को बुलाया गया है और वहां पर रक्स हुआ है पूरी रात के, जनाब ईद की तैयारी हो रही है और वहीं पर जानवर भी बंधे हुए हैं और उन्हीं के सामने जो है वो रक्स हो रहा है और गाना गाया जा रहा है, उजरत पर हासिल किया जा रहा है। तो अब तो इस अंदाज तक बात चली गई है, कहाँ हैं हम? जानवरों को सजा कर लाया जा रहा है, उनकी बाकायदा कैट वॉक की जा रही है और उसके अंदर मुख्तलिफ मॉडल्स को बुलाया गया है और एक एक मॉडल जो है वो कुर्बानी के जानवर को लेते आती जा रही है। ये इत्तलात हम तक पहुंची है और अल्लाह अकबर, हम किस जगह जा चुके हैं ये आप का तसव्वुर नहीं। क्या इमाम हुज्जत से कोई मोजज़ा या तस्दीक तलब की जा सकती है? अल्लाह अकबर, इमाम से मोजज़ा का तलब करना क्यों नहीं किया जा सकता? लेकिन ये देख लीजिएगा कि वो हजरात जो है वो तीसरी कैटेगरी में, यानी कि सी क्लास लोग होते हैं कि जो कि इमाम से अपने इत्मीनान के लिए मोजज़ा तलब करते हैं। अल्लाह अकबर, इमाम का वजूद मुकद्दस खुद एक मोजज़ा है, तो उनसे मजीद मोजज़ा तलब करना असलन बहुत कोई कमाल नहीं है। आपका वजूद ही एक मोजज़ा है। अगर आपको इमाम की वजूद का एहसास हो गया है तो यकीनन आप उनके औसाफ पर नजर डालिए, एक एक सिफत पर आप नजर डालिए तो आपको एजाज आपका खुलकर सामने आ जाएगा। मार्फत की आसान डेफिनेशन क्या होगी? मार्फत किसी शय को ऐसा जानना जैसे जानने का हक है।